बारिश आया तो सब लोग नहा तो बस ए अब तक कहूँ ना नहा दिया भाई गोड़ धो पहले गोड़ धो वहाँ महारा पर जाओ गोड़वा धो जाओ गोड़वा आज देखो हमारे यूपी में बारिश हो रहा है भाइयों, ये देख सकते हो बहुत तेज बारिश आया है। अल्लाह पाक का लाख लाख है कि बारिश बहुत तेज है हमारे गांव में। ऐसे 2 घंटा बारिश हो जाए तो खेत में पानी लग जाएगा, किसान बहुत खुश हो जाएंगे। गाइस देखो कितना बारिश हो रहा है अभी हमारे इधर यूपी में, बहुत तेज बारिश है। आप देख सकते हो कितना तेज बारिश है, ये देखो बारिश कितना तेज है, ये देखो बारिश बहुत तेज है। पहली बार ऐसा बारिश हुआ है। बारिश देखो बारिश आया है बहुत
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up. तो गाइस फाइनली बारिश खलास हो चुका है। हम लोग अब घर से बाहर आ चुके हैं इधर बगिया में वीडियो बनाने के लिए। तो आपको ये बारिश का ब्लॉग कैसा लगेगा, वीडियो कमेंट करें और शेयर करें। ये देख सकते हैं आज बहुत बारिश हुआ है तो बहुत अच्छा लगा। सभी किसान लोग बहुत खुश हो जाएंगे। जो अभी पानी भी खेत में चलाना था तो बारिश हो गया, थोड़ा बहुत पानी लग गया है। ये आप देख सकते हैं खेत में, ये देख सकते हैं खेत में पानी लग चुका है थोड़ा थोड़ा। तो 2-4 दिन का तो फुर्सत हो गया है। ऊपर का पानी जो धान पे पड़ा हुआ है वो बहुत अच्छा हो गया है। अब सिर्फ खाद डालना है खेत में। खा लो। ये हमारे गांव के लड़के लोग हैं, ये देखो, ये आप देख सकते हो। अभी फाइनली हम स्टैंड मंगा लिए हैं, वो हम आपको रिव्यू करके कल वीडियो उसका अपलोड करूँगा कि स्टैंड मतलब कैसा है और अच्छा है कि नहीं है। इसका वीडियो मैं कल अपलोड कर दूँगा अपने यूट्यूब चैनल पर और आपके सामने उसको रिव्यू करूँगा उसको। तो ठीक है, यहीं पर वीडियो स्टॉप करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।